हेलो गाइस, तो देख सकते हो हम हमारे किचन गार्डन में। तो यहाँ पे पपीता का पेड़ है और यहाँ पे हमारे घिया की बेल में घिया लगे हुए हैं। ये लंबे वाला घिया है और ये गोल वाला घिया है। और ये है हमारे बैंगन के पेड़, बैंगन के पेड़ है। और यहाँ पे देख सकते हो आप, ये भी बैंगन का पेड़ है। फिर मिर्ची का, ये भी बैंगन का। और यहाँ पे मेरा भाई मिर्ची तोड़ रहा है, देख सकते हो आप। बाय बाय। और यहाँ पे